बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। मैं उम्मीद करूंगी कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं भी ठीक हूँ। जैसे कि आज आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं, हम आपके लिए बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही प्यारे प्यारे कैच फ्लावर लाए हैं। प्लीज़ गाइस, आप हमारी वीडियो एंड तक देखिएगा, आपको बहुत ही प्यारे प्यारे कैच दिखेंगे। आप देख सकते हैं, बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही प्यारे प्यारे फ्लावर से डेकोरेट हुए हुए हैं। मैं उम्मीद करूंगी कि आपको पसंद आएंगे। हमारी कोशिश तो यही होती है व्यूअर्स कि हम आपके लिए अच्छे से अच्छी चीज़ लेकर आएँ, इसलिए आज हम आपके लिए बहुत ही खूबसूरत फ्लावर से डेकोरेट हुए हुए कैच लेकर आए हैं। ये देखिएगा, इस कितना खूबसूरत लग रहा है। हमारी कोशिश तो यही होती है कि हम आपके लिए न्यू से न्यू चीज़ें लेकर आएँ, इसलिए आज हम आपके लिए बहुत ही खूबसूरत फ्लावर से डेकोरेट हुए हुए कैच लेकर आए हैं। ये देखिएगा, इस कितना खूबसूरत लग रहा है। और मज़ीद आपको इस तरह की डेकोरेशन चीज़ें देखनी है तो आप हमारा चैनल यूट्यूब पर सर्च करके देख सकते हैं गाइस। आपको बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही प्यारी प्यारी इस तरह की डेकोरेट चीज़ें देखने को मिलेंगी। बहुत से अच्छे यूनिक आइडियाज़ मिलेंगे और मैं उम्मीद करूंगी कि आपको पसंद आएंगे। हमारी कोशिश तो यही होती है व्यूअर्स कि हम आपके लिए अच्छे से अच्छी चीज़ लेकर आएँ, इसलिए आज हम आपके लिए बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही प्यारे प्यारे कैच फ्लावर से डेकोरेट हुए लेकर आए हैं। ये देखिएगा, इस कितना खूबसूरत लग रहा है। प्लीज़ गाइज, आप हमारी वीडियो के बारे में अपने फ्रेंड्स में, अपने कुलीग में, अपने जानने वालों को बताएं ताकि उनको भी इस तरह के अच्छे अच्छे यूनिक आइडियाज़ मिल सकें। और प्लीज़ गाइज, आप भी हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन को दबाना मत भूलिएगा ताकि हमारी और मज़ीद आने वाली वीडियोज़ आपको मिल सकें। आपकी लाइक कमेंट से हम बहुत मोटिवेट होते हैं गाइज। या आप किसी भी अच्छी डेकोरेशन शॉप से आराम से अपने घर के लिए परचेज़ कर सकते हैं। ये बहुत ही खूबसूरत लगता है, घर की डेकोरेट में आता है ये इस तरह की कैच। आप देख सकते हैं, बहुत ही खूबसूरत तरीके से फ्लावर से डेकोरेट हुआ हुआ है। ये बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही प्यारा लग रहा है। मैं उम्मीद करूंगी कि आपको पसंद आएगा। हमारी कोशिश तो यही होती है व्यूअर्स कि हम आपके लिए अच्छे से अच्छी चीज़ लेकर आएँ, इसलिए आज हम आपके लिए बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही प्यारे प्यारे कैच फ्लावर से डेकोरेट हुए लाए हैं। मैं उम्मीद करूंगी कि आपको पसंद आएगी हमारी बनाई हुई वीडियो। ये देखिएगा, इस कितने खूबसूरत खूबसूरत से हैं, ये बहुत ही प्यारे लग रहे हैं। बहुत ही खूबसूरत तरीके से इनको डेकोरेट किया है फ्लावर से। बहुत ही प्यारे प्यारे कलर हैं, आप देख सकते हैं। आप किसी भी अच्छी डेकोरेट शॉप से आप इस तरीके से आप इस तरह के आराम से परचेज कर सकते हैं अपने घर के लिए। मैं उम्मीद करूंगी कि आपको पसंद आएंगे। प्लीज़ गाइज, आप हमारी वीडियो के बारे में अपने फ्रेंड्स में, अपने कुलीग में, अपने जानने वालों को बताएं ताकि उनको भी इस तरह के अच्छे अच्छे यूनिक आइडियाज़ मिल सके। और प्लीज़ गाइज, आप भी हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन को दबाना मत भूलिएगा ताकि हमारी और मज़ीद आने वाली वीडियोज़ आपको मिल सकें। जैसे कि आज आप अपनी स्क्रीन पे देख रहे हैं, हम आपके लिए बहुत ही प्यारे प्यारे फ्लावर से डेकोरेट कैच लेकर आए हैं। मैं उम्मीद करूंगी कि आपको पसंद आएंगे। ठीक है गाइस, दुआओं में याद रखिएगा ताकि आपका और हमारा ये रिश्ता यूं ही बना रहे और हम आपके लिए यूं ही अच्छे अच्छे यूनिक आइडियाज़ लाते रहें। जैसे कि आज हम आपके लिए बहुत ही प्यारे प्यारे डेकोरेट हुए हुए फ्लावर से कैच लेकर आए हैं। ओके गाइस, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।